हे गाइस, अगर आप भी एमएक्स प्लेयर के यूज़र हैं और एमएक्स प्लेयर पे आप किसी भी वीडियो को प्ले करते हो तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होता है। दिस ऑडियो फॉर्मेट EC3 इज़ नॉट सपोर्टेड। अगर ये प्रॉब्लम आपके किसी भी वीडियो के अंदर आ रहा है तो आप उसे आसानी से ठीक कर सकते हो। सिर्फ करना क्या होगा, सिर्फ इस वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देखना होगा बिना स्किप किए, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में सबसे आसान और सबसे सिंपल ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए इस प्रॉब्लम को ख़त्म करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको आ जाना होगा मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड यहाँ पे आपको लिंक मैंने प्रोवाइड कर दी है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और आसानी से आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर पाएँ। और जैसे स्क्रॉल करके नीचे आओगे आप तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा एमएक्स प्लेयर EC3 कस्टम कोड का। आपको सिंपली से इसी पे क्लिक कर देना है एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप रिडायरेक्ट हो जाओगे अपने बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र के अंदर और आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा एंड आपको यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है एंड इस प्रकार के इंटरफेस से जब आ जाओगे आप तो स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है एंड स्क्रॉल करके नीचे आओगे। यहाँ पे आपको 5-6 ऑप्शन मिल जाते हैं। इन कोड्स को आप डाउनलोड करके यूज करना, डबल टैप करना, ये डाउनलोड हो जाएगा। यूज करना, अगर इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो बढ़िया बात है, अगर नहीं होती है तो आपको सिंपली से कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं आपको परमानेंट सोल्यूशन बताने वाला हूँ, क्योंकि कुछ लोगों में ये कोड काम करता है, कुछ में नहीं काम करता। तो आपको जो परमानेंट काम करता है उसमें आना है। आपको सिंपली से कुछ नहीं करना, बैक करके फिर से आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में आ जाना है। आपको यहाँ पे टेलीग्राम चैनल का ऑप्शन मिल जाएगा एंड इसी पे आपको क्लिक करना है एंड जैसे इस लिंक पे क्लिक करोगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। डबल रिलोड करना आप तो आप इस तरीके के इंटरफेस पे आओगे। व्यू इन टेलीग्राम पे आपको क्लिक कर देना है, टेलीग्राम में रिडायरेक्ट हो जाओगे हमारे चैनल पे एंड यहाँ से आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है एंड आओगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। आपको देख सकते हैं एमएक्स प्लेयर डाउनलोड जीप फाइल का आप कोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर से आपको कौन सा कोड डाउनलोड करना है, यहाँ पे आपको MXX86 को आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। यही कोड को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड कैसे करना है आपको आता होगा, नहीं आता है तो सिंपली से आपको इसी पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना और फ्यू सेकंड के अंदर ये डाउनलोड हो जाएगा एंड ये आपके फ़ोन में चला जाएगा। अब इसे अप्लाई कैसे करना है, कोड तो आपको मिल गया, कोड को अप्लाई कैसे करना है उसके लिए आपको पूरा बैक करके अपने होम स्क्रीन पे आना है। देन ओपन करना है अपने एमएक्स प्लेयर ऐप को। वैसे तो इनडायरेक्ट डिटेक्ट कर लेता है ये, अगर डिटेक्ट नहीं करता है तो आपको सिंपली से प्रोफाइल पे क्लिक करना है, सेटिंग में आना है एंड उसके बाद आपको यहाँ से डिकोडर में आना है एंड उसके बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे सॉफ्टवेयर डिकोडर का एंड आपको यहाँ पे ये 3 ऑप्शन ऊपर के, इन्हें तीनों को आपको इनेबल कर लेना है। जी हाँ गाइस, एंड इन तीनों को इनेबल करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आओगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं जनरल में कस्टम कोड का। तो इसी कस्टम कोड पे आपको क्लिक करना है एंड जैसे क्लिक करते हो कस्टम कोड पे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होता है। यहाँ से अपने उस फोल्डर को सिलेक्ट कर लेना जहाँ पे आपकी फ़ाइल है। तो मेरा फाइल है टेलीग्राम में, तो हम डाउनलोड टेलीग्राम में किए हैं। तो बैक करके हम यहाँ से टेलीग्राम के अंदर आ जाएंगे। यहाँ से फोल्डर आप पे क्लिक करेंगे और फाइंड आउट कर लेंगे अपना फ़ाइल। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी फ़ाइल यहाँ पे डाउनलोड में है और ये रही हमारी फ़ाइल। तो इस फाइल को कैसे अपने इसमें अप्लाई करना है उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपल सा प्रोसेस है, कुछ भी नहीं करना है। फाइल को फाइंड आउट कर लेना है। देन इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने शो होगा, ये देख सकते हैं एंड क्लिक करना फाइल पे। रिस्टार्टिंग ऐप टू रिलोड का ऑप्शन आपके सामने शो हो जाएगा। जैसे ओके करोगे ऑटोमेटिकली आपका एमएक्स प्लेयर क्लोज होगा एंड ऑटोमेटिकली ही ओपन हो जाएगा एंड फ्यू सेकंड के बाद जब ओपन हो जाए आपका एमएक्स प्लेयर और आप जाइए एंजॉय करिए अपनी वीडियो को, जिसमें आपको ये प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। सिंपली से हम आ जाते हैं यहाँ से, आपको लाइव प्रूफ दिखा देते हैं। वीडियो प्ले करते हैं, देख सकते हैं वीडियो प्ले हो चुकी है। 4K की वीडियो है और फुल HD की है, ऑडियो भी आ रही है, प्रॉपर तरीके से वीडियो वर्क कर रहा है। तो इस प्रकार से अपनी इस समस्या को आप खत्म कर सकते हो। अगर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।